Hello everyone. So from today we are going to start special theory of relativity, as I promised that I'll start it very soon. So today we are going to discuss special theory of relativity. First of all, we have to understand that what was the need, what was the need of relativity? What was the need of relativity actually? We were very good with classical mechanics, classical physics. Things were going smooth and smooth. But actually, if I talk about classical physics, it is more of idealization, which separates us from reality. And if I talk about relativity, it deals with the things which are happening in nature in non-restricted sense, or if I say in the real sense, not considering very much idealization, very much approximation, very much you can say not considering what actually happening in the nature. The special theory of relativity when we are studying, first of all, as you all know, let me show you the pic of the main grandmaster of special theory of relativity. So, first of all, today's topic will be building connection between science and nature. Okay, so let me show you the picture. This is Albert Einstein who gave this theory, and it was a marvelous, you can say, step in the physics. Okay, and this is me. So actually, it is Albert Einstein की कहानी और मेरी जुबानी. Okay, so let me be very clear with you. Anyone can study special theory of relativity. From now, since today is the first lecture, so I want to tell you that anyone can study special theory of relativity, no issues. But the only condition is that you are ready to think with open mind, no narrow thinking. You have, as we proceed in special theory of relativity, the depth, the thinking demand will increase and increase. Okay, it is something which is no one can understand Albert Einstein 100%. Even any of his theory can't be understood at the peak level of his creation, right? So actually, before I start with a special theory or I go with today's topic, let me first tell you why we shifted from classical physics towards relativistic physics. Now, as we know, classical physics is also called Newtonian physics, right? Uh, so, you can say the king of classical physics was Newton, Sir Isaac Newton, and the king of modern physics, or you can say the quantum physics. Indeed, there were many, you can say, scientists who contributed to this, but the major contribution and the fabulous contribution was by Albert Einstein. So it is called relativistic physics. On the as he invented the theory of relativity, he wrote the whole research paper thereafter. No? That was, and this is also called as the relativistic physics. Okay, so
Actually, in classical physics, when we were studying, some things were considered as absolute. There are two things. First of all, you have to understand before we go from a transition from classical physics to relativistic physics, you have to understand there are two things, only two things overall. If I say what we say absolute and what we say relative. Absolute means I can say you in the what actually here the context is. Actually, absolute when I say na, it means we have narrowed down our thinking. We have just assumed that is absolute. It's absolute. Why? Because we are not able to think. You can say that's our threshold. We can't think above that. The person who made it threshold was Newton, but who crossed that threshold was Einstein. In classical physics, time is considered absolute. In classical physics, time is considered absolute. Distance is considered absolute. Mass is considered absolute, and so on and on. Is what we say that weight is mass into gravity. Weight changes as gravity changes. Mass remains constant whether we are at Earth, whether we are at Moon, whether we are at any of the planet. कहीं पे भी हम होंगे, the mass will be same, but not really. Not really. Mass is something which we understand as a very, you can say, basic superficial level in classical physics. Time we understand the very superficial level. Why? What's the reason why we have only understood the time at a very narrow level, distance at a very narrow level, um, mass as a very narrow. Why? Because at that moment, talking in 17th, 18th century, there was no concept, there was no observation at that level which make us feel what actually mass is, what actually time is. Actually, till you can say around 19th century, we have not even understood what actually is time, what actually the mass is, what actually distance is. We've just wrote definitions. We have just made some assumptions, some you can say idealization, just to make things simpler. But always remember, the more simple anything looks, the more dangerous it's. जितना आसान कोई चीज़ दिखता है उससे 10 टाइम्स डिफिकल्ट होता है उसको समझना, उस लेवल पे समझना, टाइम को समझना, टाइम को अंडरस्टैंड करना, इवन एट अभी के समय पे आई एम टेलिंग यू, टाइम को आप नहीं समझे. मैंने रिलेटिविटी पढ़ा. दिस आई एम शोइंग यू द बुक. दिस इज अ बुक. लेट मी शो यू दिस. दिस इज अ बुक, राइट. मैंने टाइम को पढ़ा, and even I have also many more confusion in my mind. Time is something which is out of the box thing. Just saying that in classical physics time is absolute, and relativistic physics time became relative. What actually relative means? What actually relative means? We say, to prove this, we say moving clock slows down. How? Now movement, the motion is also relative. Motion is also relative. If I am seeing something moving, other person can see it at rest. Motion is also relative. Time is also relative. And it is saying moving clocks slow us down. How how can we understand these whole you can say messy things? But once you are calm, composed, you can understand what actually it is. Okay. So this journey to special theory of relativity will tell us that what actually is.
physics, what actually is nature, what actually is science. Okay, so I'm very clear that you have to think, you have to uh, make your thinking capability at a good level. After this, actually this course is meant to increase your thinking capability, not to understand what is time dilation, what is length contraction, what is Lorentz transformation. This is not meant for that. Actually, the whole and sole purpose, even I didn't read that I have to become the god of this or nothing. I have to increase my thinking ability. I'm telling you, I have studied Schrodinger wave equation, uh, phase velocity, group velocity. And these are part of little segments of quantum physics. Just you can say 5%, 4%, 2% of class is quantum physics. Quantum physics is very wide. Relativity is very wide. The depth of relativity is very wide. If I have understood 10% and if I can deliver up to 8%, that is fabulous. Even I am not claiming that I have understood the relativity at a very good level and very no. The more you read, nothing is 100%. You can't understand anything at 100%. There is always, and the point you feel that you have understood things at 100%, just that's the threshold. That's your threshold. As Isaac Newton has threshold, that's your threshold. That above that you can't think. That simple is, and that is what is called escapism. We say escapism. Escapism is something. Escapism from reality. What is escapism from reality? Escapism from reality is actually you are not able to accept what actually is happening. You are not able to accept. Your brain has uh, gone into freeze mode. That's said nothing. Happening. No, not at all. Not at all. But everything, universe is very beautiful. Things are very widespread. And just if we can understand 10%, 20%, that's a very big achievement. Okay, and understand learning and delivering is two different things. Learning is a different skill, different art. Delivering is different skill, different art. I have seen many persons, and there are many persons who can learn very well. But when it comes to delivery, when it comes to delivering the content, they fails. They actually fail because you see, uh, delivering is something different. If I have to deliver concept, I first have to understand what actually it is. If I am delivering today's lecture, building a connection between science and nature, first I have to understand what actually it means. How science and nature are entangled to each other, intertwined to each other. How? So yes, in today's lecture we are going to discuss the whole and soul, the fundamental. That fundamental tells us that this nature, this whole universe is connected with physics, is connected with science through different branches. How? We'll understand today, and with the time in the near future, we will have a quantum physics also. We'll have very uh, good level of understanding. Okay, relativistic physics, as you see, time is also time is relative, distance is also relative, and mass is also relative. Energy is also relative. Okay, so everything is relative, and this is actually the whole and soul life lesson also, that everything is relative, nothing is absolute. The things which you uh, just see as absolute is your something where you narrow down your logical thinking. And okay, let's start with the today's lecture. Now this was the just recap of today's lecture. Now we are going to start what actually is science and nature. Science versus nature. Versus we use when we have to fight. We have to not fight with science. We have to connect them. Okay. See, what is science? First of all,
You have to understand what is science. What is science? Physics, chemistry, biology is science. No, not at all. Physics, chemistry, biology is science only. Physics plus chemistry plus biology equates to science. This is the whole and sole equation of science. No, not at all. Many of you already know this, but I want to clarify. There is something called mathematics also. That is also a part of science. Okay, it has physics, it has chemistry, it has mathematics, it has astronomy, and it has many things. Okay, so science science is a very big tree, very big coconut tree, and physics, chemistry, mathematics, biology, these are its branches, शाखाएं हैं. ठीक है, इन शाखाओं में से जो फिलॉसफी, जो थियरी ऑफ रिलेटिविटी को समझने के लिए जो हमें एस्पेक्ट चाहिए था, क्योंकि फिजिक्स तो हम डेवलप कर लेते, फिजिक्स आइंस्टीन ने डेवलप कर लिया, रिलेटिविटी उसने डेवलप कर लिया, बट जो एक हेल्पफुल फिजिक्स का ऑलवेज फिजिक्स लाइक्स मैथमेटिक्स, सो फिजिक्स तो उसको डेवलप करना था, कर लेगा, देयर इज नो इशू. को एक सपोर्ट चाहिए जिससे वो ऑडियंस को बता पाए कि हाउ साइंस एंड नेचर आर कनेक्टेड. तो उसने जो सहारा लिया, जो उसने हेल्प लिया, दैट वाज ऑफ मैथमेटिक्स. मैथमेटिक्स का उसने सहारा लिया, एंड दैट वाज मैथमेटिक्स. मैथमेटिक्स का सहारा लिया आइंस्टीन ने, जिससे वो नेचर को और साइंस को जोड़ सके. ठीक है, तो मैथमेटिक्स में भी बहुत कुछ, अलजेब्रा है, कोऑर्डिनेट है, कैलकुलस है, और भी बहुत कुछ है ना, है कि नहीं? बिल्कुल. सो अब क्या लेना था हमें? तो सबसे पहली बात हो गई कि अगर कौन सा उठाएं हम मैथमेटिक्स में. मैथमेटिक्स में बहुत कुछ, तो हमने उठाया कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री. हमने कहा था ये कोऑर्डिनेट, कहते कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी बहुत कुछ है. कहते कहीं स्ट्रेट लाइन है, तो कहीं सर्कल है, तो कहीं कोनिक है, तो कहीं 3D है, कहीं क्या है, अलग अलग सिस्टम चल रहा है. उन्होंने कहा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का सबसे आसान उठा लीजिए, पॉइंट एंड स्ट्रेट लाइन. कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जिसको मैं सीधी से लिख रहा हूँ, इससे हमने उठाया पॉइंट एंड स्ट्रेट लाइन. ठीक है, उठा लिया, कहा बहुत बढ़िया. अब नेचर से क्या उठाएं? अब जब दो चीज़ों को जोड़ना रहता है तो उसमें सिमिलैरिटी होनी चाहिए. ऐसे ही थोड़ी दो चीज़ के बीच में आप रिश्ता तय करोगे. वी हैव टू, देयर शुड बी अ सिमिलैरिटी. सिमिलैरिटी होना ही चाहिए. सिमिलैरिटी शुड बी देयर. सिमिलैरिटी इज द लॉ ऑफ नेचर. सिमिलैरिटी नहीं होगा तो आप कैसे कनेक्ट करोगे? सिमिलैरिटी चाहिए. तो यहाँ पर हमने एक्चुअली एक स्पेसिफिकेशन वर्ड मैं यहाँ यूज करना चाहूँगा. साइंस से हमने जो लिया, साइंस और नेचर को जोड़ने के लिए, दैट वाज स्पेसिफिकेशन. हमने यहाँ से स्पेसिफिकेशन लिया, हमने स्पेसिफाई कर दिया कि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का स्ट्रेट लाइन लेंगे, समझने के लिए स्पेसिफाई कर दिया. यहाँ पे स्पेसिफिकेशन हो गया. यहाँ पर चीजें स्पेसिफिकेशन से चली. नेचर इज वेरी वेरी वास्ट, वेरी वेरी कॉम्प्लेक्स. यहाँ से हम करेंगे जनरलाइजेशन. क्या करेंगे? जनरलाइजेशन. और जनरलाइजेशन कैसे होता है? अच्छा, मान लीजिए ये बुक ही है. ठीक है, ये बुक है. ओके, यू सी दिस इज डायरी. दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? नहीं दिख रहा है. दिस इज डायरी, दिस इज बुक. ओके, आप यूनिवर्स में कुछ भी देख लो, पॉइंट ऑब्जेक्ट जैसा कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता. नथिंग इज पॉइंट ऑब्जेक्ट. हर कुछ जो एग्जिस्ट करता है वो 2D में एग्जिस्ट करेगा, 3D में एग्जिस्ट करेगा. तो उसको हम कहते हैं रिजिड ऑब्जेक्ट, रिजिड बॉडी. तो जनरलाइजेशन से जो हमें मिला वो था रिजिड बॉडी, या कह लीजिए रिजिड ऑब्जेक्ट, बॉडी ऑब्जेक्ट कह लीजिए. रिजिड बॉडी या रिजिड ऑब्जेक्ट. ठीक है, ये हमें मिला. ये हमने जनरलाइजेशन से कर ली. ठीक है, तो स्पेसिफिकेशन एंड जनरलाइजेशन, दीज वर टू कॉन्सेप्ट्स
These were two things जो हमने यूज करा साइंस और नेचर को जोड़ने के लिए। अब कैसे जोड़े वो हम समझेंगे, ठीक है। वही इसका आज के लेक्चर का जो मेन जो बोलते हैं ना सोल है, वो वही है। साइंस और नेचर को ही जोड़ना है हमें आज के लेक्चर में, उससे ज़्यादा हमें नहीं कुछ करना, ठीक है। रिलेटिविटी के एक वीक में 2 क्लासेस होंगी, उससे ज़्यादा नहीं होंगी, ठीक है। ठीक है, हमने आपको अभी जिंदा रखना है तो 2 क्लासेस काफ़ी होंगी लेने को। आई कैन टेक डेली क्लासेस, कोई दिक्कत नहीं उसमें। 2 क्लासेस। मेडिसिन भी उतनी लेनी चाहिए, ओवर एक्सेस क्या बोलते हैं, डोजेस हो जाए या अंडर डोजेज हो जाए तो थोड़ा सा मतलब खराबी करता है। तो परफेक्ट डोज है 2 क्लास वीक में, है ना। स्पेशल थ्योरी की 2 क्लासेस काफ़ी, ठीक है। तो चलिए आज का कहानी इसको कंटिन्यू करके देखते हैं। स्लाइड्स बहुत कम होंगी आज की क्लास में, स्लाइड्स बहुत कम है। रिलेटिविटी की क्लास में मैं बहुत कम स्लाइड्स यूज़ करूँगा, मैं बोल के ही बताऊँगा आपको धीरे धीरे। मुझे आपको रिलेट करवाना है चीज़ों को ना, तो स्लाइड्स की बहुत कम यूज़ होगी। अभी मैंने 20 स्लाइड्स है मेरे पास, अभी आई एम ऑन द 6th स्लाइड नाउ, 6 स्लाइड पे हूँ मैं, और 20 स्लाइड्स, स्लाइड का यूज़ बहुत कम है। ध्यान से देखिए। अब देखिए, एक बार रिजिड बॉडी बना लेता हूँ कोई भी। देखिए क्या कचरा बनाया, बट रिजिड बॉडी है, लेकिन ये कुछ ज़्यादा कचरा बन गया। इसको ऐसे करके जोड़ दीजिए, ब्यूटीफुल है ना। अब हमने कहा ये तो है रिजिड बॉडी, इसको हमने बहुत ही अच्छे से देख लिया कि रिजिड बॉडी होता है कैसा। बहुत सारे पॉइंट्स का कॉम्बिनेशन है, पॉइंट्स कंबाइन करे ये रिजिड बॉडी बन गया। बस अब देखिए रिजिड बॉडी हमने बना लिया है, तो थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं और ज्योमेट्री का पार्ट देख लीजिए। तो ज्योमेट्री से हमने उठाया, क्या उठाया था हमने, स्ट्रेट लाइन उठाया था ना। कौन सा ज्योमेट्री उठाया भाई, यूक्लिडियन वाला उठाया, यूक्लिडियन वाला, ठीक है, यूक्लिडियन वाला ज्योमेट्री उठाया, ठीक है। अब हमने क्या कहा, हमने कहा कि आपको समझना है ना साइंस और नेचर। तो साइंस से आपने पॉइंट स्ट्रेट लाइन उठा लिया, अब उन पॉइंट स्ट्रेट लाइन को आप रिजिड बॉडी के साथ जोड़ देंगे। आप अगर जोड़ पाए तो आपने कनेक्शन बिल्ड कर दिया, अदरवाइज नहीं कर पाए, ठीक। हमने कहा क्या है, पॉइंट है और स्ट्रेट लाइन। अच्छा, हमने कहा अगर एक स्ट्रेट लाइन बनाना होता है तो कितना पॉइंट लगता है। कहते एक पॉइंट से तो स्ट्रेट लाइन बनने से रहा, 2 पॉइंट तो मिनिमम दोगे तभी बनेगा स्ट्रेट लाइन। तो 2 पॉइंट्स तो मिनिमम चाहिए, 2 पॉइंट्स की नीड तो मिनिमम है अगर एक स्ट्रेट लाइन का जन्म करवाना है, ठीक है। हमने कहा 2 पॉइंट से एक स्ट्रेट लाइन, और हमने कहा कि रिजिड बॉडी तो पॉइंट ऑब्जेक्ट से ही बना है, पॉइंट से ही, पॉइंट्स के कॉम्बिनेशन से ही वो रिजिड बॉडी बना है। तो कैसे जोड़े, ध्यान से। इसमें क्या किया गया, आपको 2 पॉइंट्स मैंने दे दिया, ठीक है। अब मैं आपसे ही करवा रहा हूँ कनेक्शन। 2 पॉइंट्स मैंने आपको दे दिया, मैंने कहा ये लो रिजिड बॉडी, तुम 2 पॉइंट्स ले लो। कहते कौन सा ले लें, तो ए ले लो और सी ले लो, 2 पॉइंट, ठीक है। ले लिया तुमने, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। मैंने दे दिया तुम्हें पॉइंट कि भाई ये ले लो। अब मैंने अभी इसका बताया नहीं कि इसका इस इससे इतना लेते नहीं, अभी हमने कोऑर्डिनेट सिस्टम डिस्कवर नहीं करा, इसलिए वहां पर ज़्यादा ना जाए। कोऑर्डिनेट सिस्टम इज नॉट डिस्कवर्ड टिल नाउ, वी आर sitting in the, you can say, office of Albert Einstein and we are discovering the physics gradually, ठीक है। तो हमने कहा 2 पॉइंट्स ले लो आप, एक ए ले लो, एक सी ले लो। हमने कहा पॉइंट कैसे लेंगे, तो पॉइंट कहते रिजिड बॉडी जो है पॉइंट से के कलेक्शन से बना। आप कहीं भी ले लो 2 पॉइंट, जरूरी है ये सी यहीं ले लो, यहाँ ले लो यार, यहाँ ले लो यार, कोई दिक्कत नहीं। बट एक कंडीशन हमने दे दिया, हमने कहा भाई तुमको हम ए दे दिए, सी दे दिए, लेकिन एक कंडीशन। कहते क्या है, टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाइड हर जगह रहता है, यहाँ पर भी टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई। कहते जो बी पॉइंट होगा ना, और जो ये ए और सी है, ये तीनों एक स्ट्रेट लाइन से पास, ए बी सी तीनों एक स्ट्रेट लाइन से पास करना चाहिए। हमने कहा देखो ऐसा श्योरिटी तो नहीं दे सकते अगर तुम इतना ही बता दो कि इस बी सी से स्ट्रेट लाइन पास करेगा। मान लो मैंने ए और सी ले लिया, अब मुझे यहाँ से इसमें मैंने लेना, मैंने स्ट्रेट लाइन पास करवाना है। बी भी जो है वो भी, बी पॉइंट जो है वो भी रिजिड बॉडी पे ही लाई करना चाहिए, वो कहीं आस इधर उधर मंडराना नहीं चाहिए, वो भी रिजिड बॉडी पे ही लाई करना चाहिए। तो मैं तो यहाँ से बना नहीं पाऊंगा, यहाँ से तो मैं बीच में आ जाएगा, ये कहीं और आ जाएगा, यहाँ से तो मेरे को स्ट्रेट लाइन बन नहीं पाऊंगा। तो क्या मुझे स्ट्रेट लाइन ही बनाना है, बस इतना ही कंडीशन है? नहीं, एक
और कंडीशन हमने अप्लाई कर दिया जब चीजें एकदम सॉर्टेड हो जाएंगी। अगर एक और कंडीशन बस अप्लाई कर दी, क्या वो जो बी पॉइंट होगा, दैट बी पॉइंट, उस बी पॉइंट की दूरी, वो बी पॉइंट सबसे पहले यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन बना लिया, ठीक, रिजिड बॉडी पर लाई करता हुआ वो एक पॉइंट चाहिए हमें जिस पॉइंट की दूरी उन दोनों पॉइंट्स, मतलब दैट पॉइंट बी, उसका दूरी ए से और उसका दूरी सी से, उन दोनों का सम लीस्ट आना चाहिए। क्या कहना चाह रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा एक बारी। इसको मैं रिप्लेस कर रहा हूँ और ये देखिए, ये जो बी आया ना, ये ए सी दे दिया था, बी का कंडीशन दे दिया था कि ए बी और बी सी का जो सम है वो मिनिमम आना चाहिए, दैट शुड बी मिनिमम, ए बी प्लस बी सी का सम मिनिमम आना चाहिए। ये कर दिया, ये फाइनल कंडीशन। अब इसके आगे कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है, कुछ नहीं है, ए बी प्लस बी सी मिनिमम आप कर दो, जैसे करना कर सकते हो। तो हमने कहा ठीक है, जैसे करना कह रहे हो वैसे कर सकते हैं हम। तो भाई तब मतलब आइंस्टीन ने कहा कि भाई ठीक है, अब तो ये करना है, उसने खुद कंडीशन बनाया है, उसने खुद उसको रिजॉल्व करना है। उसने कहा ठीक है, दो चार केस बना लेंगे, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं। उसने कहा कि रिजिड बॉडी पे ही लाई करवाना है तुमको, बहुत सही, ए है और सी तो मैंने दे दिया तुम्हें। अब तुम कहोगे कि मैं पहला केस बनाता हूँ, मैं बी को ले लूंगा इधर, ले लो भाई, क्या दिक्कत है, तुम्हारा पॉइंट, तुम्हारा लाइन, तुम्हारा रिजिड बॉडी, जहाँ मर्जी वहाँ पॉइंट ले लो, कोई दिक्कत नहीं। अब हमने कहा कि भाई बी से ए बी का डिस्टेंस निकालो और बी सी का डिस्टेंस निकालो, तो वाह, निकाल लेंगे डिस्टेंस। बट हमने कहा कि डिस्टेंस एग्जैक्ट निकालना, वहाँ पर मैं अपना रॉड वगैरह लाऊंगा, मतलब आइंस्टीन का क्या था ना, उसका पूरा कॉन्सेप्ट बचा उस पर बेस्ड है। एक रॉड लाता है और रॉड से वो नापता है, जब तक उसका मतलब कोऑर्डिनेट सिस्टम नहीं है तो रॉड से ही नापेगा यार। अभी आप कोऑर्डिनेट सिस्टम तो है नहीं जो डिस्टेंस फॉर्मूला लगा लूंगा, सेक्शन फॉर्मूला लगा लूंगा, कुछ नहीं है, कुछ नहीं खत्म। कहा ए बी और बी सी का सम निकालना है। कहा यार रॉड वॉड छोड़ो, सीधा बात समझो, ये डिस्टेंस जितना भी होगा ना, जितना भी होगा, इतनी बात तो पक्की है, एसी से बड़ा होगा। क्या कहते हो, ये इतना, ये ए बी खुद ही डिस्टेंस ए सी प्लस बी सी है, तो ये तो ऑब्वियसली ए सी से बड़ा होगा, ए सी से छोटा थोड़ी होगा। कहते ठीक, ए सी से बड़ा होगा, कहा ठीक है, इससे बड़ा होगा तो क्या होगा, ये भी तो मिनिमम हो सकता है, ऐसा भी तो हो सकता है कि इसी के बराबर डिस्टेंस, कहा हो सकता है। एक और केस ले लो, कहते ठीक है ले लेते हैं, बी इधर ले, ठीक है कोई दिक्कत नहीं, ए को बिटवीन कर दिया बी और सी, है ना, ठीक है, ऐसा कर दिया। अब कहते निकालो बी प्लस बी सी, कहते भाई साहब अभी भी एसी से बड़ा आ रहा है, क्या पंगा हो गया है, हर बार एसी से बड़ा आ रहा है, क्या इसी से बड़ा ही वैल्यू पॉसिबल है, इसी के बराबर भी पॉसिबल है। उसने कहा अच्छा ऐसा है क्या, दो केस तो हमने बना ही लिए, ए और सी को बीच में डाल ही दिया, इस बार बी को डाल के देख लो बीच, क्या पता कुछ मैजिक हो जाए। तो ऐसा ही हुआ, जब बी को बीच में डाला गया, ए बी प्लस बी सी जो आ गया वो ए सी के बराबर आ गया। जब ऐसा हुआ कि ए बी प्लस बी सी ए सी के बराबर आ गया, तो हमें मिल गया मिनिमम डिस्टेंस जिसकी हम तलाश कर रहे थे, विच वी वर क्रेविंग, वी फाइनली गॉट, दैट वाज। अब कहते कि क्या ए बी प्लस बी सी लेस देन ए सी हो सकता है, कभी भी नहीं, नेवर पॉसिबल, नेवर पॉसिबल। क्यों, एक लॉ होता है, ट्रायंगल इनइक्वालिटी लॉ, उस लॉ के तहत ये एक मीनिंगफुल चीज नहीं, मतलब क्या बोलते हैं, नॉट मीनिंगफुल है ना, मीनिंगफुल नहीं है, पॉसिबल है ही नहीं, एक भी केस पॉसिबल नहीं है, ठीक है। कहते हैं ना अगर एक केस भी पॉसिबल हो गया तो मे वाले में वो टिक हो जाता है, एक भी केस इसका पॉसिबल है, ए बी प्लस बी सी की वैल्यू या तो ए सी के बड़ा, ए सी से बड़ा होगा या ए सी के बराबर हो सकता है, कम का तो सवाल ही नहीं होता। तो हमें ये मिल गया कि यहाँ पर चीज़ें, यहाँ पर डिस्टेंस मिनिमम होता है, तो ठीक है। तो हमने क्या करा कि वो रिजिड बॉडी हमने उठाया, उस पर जो हमने ए और सी लिया उसके हम एकदम, अच्छा यहाँ पर दो चीज़ें और, दो पॉइंट है, यहाँ पर मैं क्या कहूँगा, बी इज बिटवीन ए एंड सी, ये सही होगा कहना कि बी इज एट मिड पॉइंट ऑफ ए एंड सी, ये होगा सही,
ये सही है, ये गलत है। बिटवीन और मिड पॉइंट के बीच का अंतर बता देता हूँ। अब यहाँ पर अंग्रेजी की क्लास थोड़ी होगी, बट लेट मी टेल यू, बिटवीन मिड पॉइंट के बीच का अंतर होता है। बिटवीन का मतलब क्या होता है? ए है और सी है, इधर भी ए है और सी है। व्हाट इज, यहाँ से एक और कॉन्सेप्ट बना है, मेरा खुद का फ्रेम्ड है थोड़ा सा, नाम मैं खुद से रखता हूँ, स्पेसिफिकेशन जनरलाइजेशन में खुद का नाम रखता हूँ, थोड़ा सा क्रिएटिविटी का काम होता है, ठीक है। तो बिटवीन ए और सी की बात करें अगर, तो कोई भी पॉइंट ले लो, क्या ले लिया, क्या ले लिया, जेड ले लो, एक्स ले लिया। बिटवीन का मतलब क्या हुआ? ये एक ए बाउंड्री तय है, सी बाउंड्री तय है, ये एक स्ट्रेट लाइन अपने आप में बाउंड्री है, इधर पे कहीं भी इसको चला दो चल जाएगा, बस वो पॉइंट ए नहीं होना चाहिए, वो सी नहीं होना चाहिए, ठीक है। कहीं पे भी चला दो, यहाँ पर हो गया, यहाँ पर हो गया, हर जगह बिटवीन। मिड पॉइंट का ऐसा खेल नहीं, मिड पॉइंट वेरी, मतलब बोलते ना एकदम बहुत ज्यादा सफो, क्या बोलते हैं, सोफिस्टिकेटेड यार, इंग्लिश में सोफिस्टिकेटेड। क्या सोफिस्टिकेटेड है इसमें? बी बीच में होगा, बीच में का मतलब इधर डिस्टेंस सेम। दिस इज कॉल्ड बाय मी लेंथ सिमेट्री। लेंथ सिमेट्री कह रहा हूँ मैं इसको, क्योंकि इस बी पॉइंट का दूरी इससे भी उतना ही है, इससे भी उतना ही, तो लेंथ का सिमेट्री हो गया, लंबाई बराबर हो गई, लंबाई की सिमेट्री। लेंथ इक्वालिटी नहीं कहते, सिमेट्री वर्ड पर बहुत ज़्यादा यूज होता है, सिमेट्री और इक्वालिटी थोड़ा सा वहाँ पर पंगा फंस जाता है। दैट इट बी की मतलब बीच में है, बीच में का मिड पॉइंट का मतलब हुआ कि लेंथ सिमेट्री है, ठीक है, एकदम बीच में। ये पॉइंट से अगर ये पॉइंट अगर जितने भी दूरी में उसके एकदम बीचों बीच हम डालेंगे तो मिल जाएगा, है ना। यहाँ से परफेक्ट वो वाला कंपास वगैरह का यूज करके डालते हैं, मिड पॉइंट यही है, इसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे कैलो लाई करेगा, इट विल लाई ऑन द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। बिटवीन और मिड पॉइंट यही है। बिटवीन का मतलब दो बाउंड्री तय है, वो लाइन भी तय है, उसके बीच में कहीं भी डालेगा। मिड पॉइंट का क्या है? मिड पॉइंट इज वेरी वेरी सोफिस्टिकेटेड। वो कह रहा है मैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे ही आऊंगा, और वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां पर होगा, वो जो हमारा लाइन है उसका वो मिड पॉइंट होगा, वहां पर लेंथ सिमेट्री पक्के से बननी चाहिए। लेंथ सिमेट्री नहीं बन रही तो मिड पॉइंट हो नहीं सकती, ठीक है। तो ये चीज हमें समझ में आ गई। तो आज का सेशन इसी बात के आसपास था कि साइंस और नेचर को कैसे जोड़ा जाए। आई थिंक हमने बहुत अच्छे से साइंस और नेचर को जोड़ा, ऑन द बेसिस ऑफ व्हाट आई अंडरस्टूड, उस बेसिस पे तो हमने करा। एक बार मैं इसको क्या करता हूँ, आपको समराइज कर देता हूँ, ठीक है। साइंस नेचर एकदम समरी पेज ही, अभी तक समझा होगा तो समझ में आ जाएगा, समरी मैंने लिख दिया, ठीक। कभी कभी हेवी टॉपिक्स में समरी देना जरूरी है। यहाँ पर कॉन्सेप्ट ऑफ स्पेसिफिकेशन था, जहाँ से मैथमेटिक्स उठाया गया, मतलब इसको मैं कहता हूँ अल्ट्रा लेवल स्पेसिफिकेशन, अल्ट्रा लेवल आप कह लो, अल्ट्रा लेवल स्पेसिफिकेशन। मैथमेटिक्स से भी, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से भी, यूक्लिडियन ज्योमेट्री उठा लिया, यूक्लिड का ज्योमेट्री उठा लिया, जो भी स्पेलिंग होगा देख लेना। वैसे तो मेरे को स्पेलिंग आती है, तो मैं यहाँ पर ठीक भी कर सकता हूँ, यूक्लिड है ना। इससे भी हमने कहा कि भाई स्ट्रेट लाइन लाओ, फालतू चीज सब नहीं। नेचर से हमने कहा कि जनरलाइजेशन कर लो, जनरलाइजेशन करोगे तो क्या मिलेगा, उसमें रिजिड बॉडी की जनरलाइज करके बना पाओगे, क्योंकि सब कुछ रिजिड ही है, पॉइंट जैसा कुछ है नहीं। हमने कहा रिजिड बॉडी भी किससे बना होगा, वो भी पॉइंट से बना होगा, पॉइंट ऑब्जेक्ट से बना होगा। इधर हमारे पास पॉइंट है, इधर हमारे पास स्ट्रेट लाइन है, तो कहा कि भाई पॉइंट तो मिल गया हमको, स्ट्रेट लाइन कैसे मिले, क्योंकि दोनों को तो जोड़ना है, इधर पॉइंट एंड स्ट्रेट लाइन का कॉन्सेप्ट आ रहा है। पॉइंट तो हमें मिल गया क्योंकि रिजिड बॉडी पॉइंट से बना है, तो स्ट्रेट लाइन कैसे, तो वही पॉइंट यूक्लिडियन ज्योमेट्री के हिसाब से क्या होगा कि मिनिमम वी नीड, अकॉर्डिंग टू यूक्लिडियन ज्योमेट्री, वी नीड मिनिमम ऑफ 2 पॉइंट्स, यू नीड मिनिमम ऑफ 2 पॉइंट्स टू मेक अ स्ट्रेट लाइन। हमने कहा ठीक है, 2 पॉइंट्स हम तुमको दे देंगे, अगर हमें तीसरा पॉइंट के बारे में बताना है तो वो हम कंडीशन बता देंगे कि वो जो होगा वो उसके बीच का, मतलब वो पॉइंट बी जो होगा वो ए बी प्लस बी सी जो है वो मिनिमम होगा, तो उसके लिए आपको बी को ए और सी के बीच में रखना पड़ेगा, ना कि मिड पॉइंट, ठीक है। मिड पॉइंट पे रखिएगा तब भी आ जाएगा, मिड पॉइंट पे रखिएगा तब भी आ जाएगा, बट बिटवीन इज मोर, क्यों देखिए बिटवीन और मिड पॉइंट का अगर मैं देखो बहुत लंबा चला जाएगा, बट जस्ट अंडरस्टैंड, बिटवीन एक यूनिवर्सल सेट है,
आपने पढ़ा होगा सेट वगैरह, यूनिवर्सल सेट है बिटवीन, और जो आपका क्या था, मिड पॉइंट, मिड पॉइंट जो है वो आपका वो एक सबसेट है, बस इतना समझिए। बिटवीन एक पूरा एरिया है, उस एरिया का एक पॉइंट है मिड पॉइंट, यानी वो एक सबसेट है। बिटवीन इज अ यूनिवर्सल सेट एंड मिड पॉइंट इज अ सबसेट। तो जो बात हो रही है वो यूनिवर्सल सेट की, उसमें ऑब्वियसली सबसेट है, मिड पॉइंट वाला पॉइंट है, लेकिन वो पूरे बिटवीन वाले रीजन में होल्ड ट्रू कर रहा है, ठीक है। That was how we related point and straight line to the rigid body by using the points on rigid body and forming a straight line, and understanding how science and nature are actually related through the concept of specification and generalization, ultra level specification and generalization. So this was all for today. In the next session we are going to discuss about coordinate system that will be, if I have to rate सोचने का जो कैपेबिलिटी, या मैं कहूँ सोचने का जो आपको बोलते हैं ना मेहनत लगेगा, कल के सेशन में वो, कल के इन द सेंस नेक्स्ट सेशन में लेसन 2 में, लेक्चर 2 में लगेगा सबसे ज़्यादा। और एक जो लगेगा सबसे ज़्यादा वो जब टाइम को समझेंगे तब लगेगा। बीच की चीज़ें थोड़ी थोड़ी डुएबल टाइप पे, और टाइम और स्पेस को समझना और कोऑर्डिनेट सिस्टम को समझना तरह से स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है ही ये। तो टाइम को समझ लिए आप उससे रिलेट करके उसके सारे टाइम डायलेशन, लेंथ कॉन्ट्रैक्शन, मास डिफेक्ट, सब कुछ वो सब समझ लिए आप। उसके बाद इधर आप समझ लिए कोऑर्डिनेट सिस्टम की डिस्कवरी, इधर आप समझ लिए क्लासिकल फिजिक्स और का क्या, क्लासिकल फिजिक्स में क्या कमी थी जो रिलेटिविस्टिक फिजिक्स आगे हो गया स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। और बात करें अगर हम जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की, अगर मैं जीटीआर की बात करूँ, तो फिर वो जीटीआर पढ़ने के लिए आपको टेंसर कैलकुलस पढ़ना पड़ता है। वो तो मेरे को भी नहीं आता, तो मैं आपको क्या बताऊंगा। टेंसर कैलकुलस मैंने नहीं पढ़ा, तो मैं आपको क्या बताऊंगा जीटीआर का डेप्थ। बट इतना पता है मेरे को कि वहां पर यूक्लिडियन का कोऑर्डिनेट लेते हैं, यहाँ पर कोऑर्डिनेट सिस्टम ही पूरा बदल जाता है। एक एजम्पशन आपके दिमाग में एक सवाल आ सकता है, तो इसके लिए मैं एक एजम्पशन लिख देता हूँ। जब भी स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी आप पढ़ेंगे, अर्थ को फ्लैट मानेंगे, ध्यान रखें, अर्थ में कर्वेचर नहीं है। अगर अर्थ में कर्वेचर मान लिया तो आप स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को ही गलत है। लिखा गया था तो एजम्पशन लिख दिया था उन्होंने, एजम्पशन माना है कि एसटीआर में अर्थ फ्लैट है, अर्थ को क्या बोलते हैं, फ्लैट माने हैं। यहाँ पर हम कर्वेचर नहीं माने कि अर्थ में भी कर्वेचर होता है, कर्वेचर अर्थ में कर्वेचर होता है, जीटीआर तो वही है ना। जीटीआर है क्या, अर्थ को स्फेरिकल मान लिया, अर्थ का हमने एकदम बोलते ना, हमने स्फेरिकल मान लिया, हमने कर्वेचर माना है कि कर्वेचर होता है, कर्वेचर इज प्रेजेंट, कर्वेचर इज देयर इन अर्थ, अर्थ को। लेकिन लेकिन हम जितना भी पढ़े हो क्लासिकल फिजिक्स में, तो इसकी बात ही नहीं होती। पहली बात, क्लासिकल फिजिक्स अगर आप बहुत अच्छे स्तर पे पढ़े हैं तो कहेंगे वो कि अर्थ फ्लैट मानते हैं, क्योंकि वहाँ पर मानते हैं, और एसटीआर में भी मानते हैं अर्थ फ्लैट है। पर जब जीटीआर पे जाएंगे तो अर्थ को कर्वेचर मानेंगे। एसटीआर में यूक्लिड, गैलीलियो, लॉरेंस, ये 3 इंसान, और लास्ट में थोड़ा 4D में एक और बंदा आएगा, बट ये 3 इंसान पे पूरा चलता है, और आइंस्टीन तो है ही भाई। तो इन इनका चलता है, इनका कोऑर्डिनेट सिस्टम गैलीलियो का चलेगा और यूक्लिड का ज्योमेट्री चलेगा। और जीटीआर में जब आप जाएंगे तो गॉस गॉस नाम का साइंटिस्ट आएगा, उसका कोऑर्डिनेट चलेगा। अलग अलग उसमें फिर अलग अलग फंडामेंटल है, अलग अलग चीज़ें। तो जीटीआर मैंने नहीं पढ़ा है, पढ़ने के लिए जीटीआर को हिम्मत चाहिए, उसके लिए टेंसर कैलकुलस आना चाहिए। टेंसर कैलकुलस पढ़ने का टाइम नहीं है, टेंसर कैलकुलस पढ़ने का टाइम जब आएगा तो श्योरली आई विल रीड जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी आल्सो। बट टिल नाउ स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पढ़ा है, वो भी क्लेम नहीं कर रहा है कि बहुत ज़्यादा पढ़ा है, थोड़ा मोड़ा पढ़ा है, बट जितना पढ़ा है उसमें आपको डिलीवरी बेस्ट टू बेस्ट पॉसिबल दे पाऊंगा मैं, है ना, इतना मेरे को अपने आप में लगता है। ठीक है, so that was all for today. I hope you enjoyed the session very well, and it was very helpful, and this was a journey for me also. Actually, when I take the lectures of other subjects, physics, physics other topics, or you say chemistry, physical का लेता हूँ या inorganic का लेता हूँ या mathematics से कोई लेता हूँ, उतना joy, उतना happiness I don't feel जब तक मैं कोई ऐसा टॉपिक नहीं लेता हूँ जो एक्चुअली मुझे पसंद है। स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी इज वन ऑफ देम। बहुत जल्दी इसके साथ खत्म होते ही क्वांटम फिजिक्स में भी घुसेंगे, और फिर उसको भी समझेंगे, उसको भी जानेंगे, पहचानेंगे। दिस वाज एक्चुअली आई वांट टू नो फीडबैक फ्रॉम यू आल्सो,
but actually this 40 minutes of journey or 42 minutes, whatever it will be, this was a joyride for me, and I enjoyed it a lot, explaining you with the concepts. I just, when I read relativity, I just feel that uh, Albert Einstein is sitting near me, just dictating me. Yeah. So I use the pick at starting of Albert Einstein and me. Albert Einstein की कहानी मेरी जुबान है ना. So that was the thing. It was a really a joyride and a very fabulous thing. One thing before ending the session, I want to tell you, at the last of the book, it is written by Einstein only. One thing, listen to this line. One thing I have learned in a long life, that all our science measured against reality is primitive and childlike, and yet it is the most precious thing we have. Let me take 2 3 minutes. Let me explain this whole depth of the line. First of all, he's little, you can say, roasting classical physics, and he is also appreciating classical physics. There is irony. If I give you this line, then the first thing you have to write is this is an irony. फर्स्ट उन्होंने कहा कि जो हमारा साइंस रियलिटी से दूर करके बनाया जाता है वो एक प्रिमिटिव है, वो एंशियंट है, चाइल्ड लाइक. चाइल्ड बच्चा एकदम मासूम होता है. देयर इज आइडियलाइजेशन, कोई समझ नहीं होती, उतनी लॉजिकल एबिलिटी नहीं होती. ठीक है. तो ऐसा कह रहे हैं कि क्लासिकल फिजिक्स, नाम तो नहीं लेंगे क्लासिकल फिजिक्स से, क्लासिकल फिजिक्स के बारे में ही बता रहे हैं कि क्लासिकल फिजिक्स में भर भर के एजम्पशंस हमने माने हैं. वहाँ पर तो हम वहाँ पर तो हम ये भी मानते हैं कि जब हम न्यूटन लॉ ऑफ मोशन पढ़ाते हैं तो हम कहते हैं सरफेस स्मूथ लो, और अचानक जब फ्रिक्शन पढ़ा देते हैं तो कहते हैं सरफेस रफ ले. अरे भाई, क्या ही मजा. तो ऑल द साइंस measured against reality is primitive and childlike, yet it is the most precious thing we have. He is uh, roasting classical physics, but yet at the end he is appreciating also. From this he also wants to tell us that कि साइंस को अगर आप आइडियलाइज करके पढ़ते हो तो भी इतना ब्यूटीफुल है, इतना प्रीशियस है. द डे यू स्टार्ट लर्निंग इट एज इट्स फ्री फ्रॉम आइडियलाइजेशन, एकदम प्योर रियलिटी में आप जब पढ़ोगे, द ब्यूटी विल बी नेक्स्ट टू द फील ऑफ हेवन. That's the thing. Okay. So that was all from my side in this lecture. I hope you enjoyed it a lot, and I enjoyed it a lot. I say it was a joyride for me. So I want to write this many times. Right? So let's wind up the session. Very very thank you to us for listening me, and I hope you got many things from this lecture. And we will meet soon in the second lecture of special theory of relativity. That will be a very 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 uh, top level. Okay, very well at top level. So thank you so much for joining me. Okay then, bye bye. One thing again I want to mention: if you have to join, if you have to just be with me and want to educate the mass, email me. I'm writing the email and I'm winding the session. Now it's already 43 minutes. The highest of what I have uploaded 5. Out of that, this 6 will be the highest. Next lecture, I am thinking of that when I'll teach you discovery of coordinate system. It will take me 1 hour. I know it will take me 1 hour. Okay, I'll try to wind up in this 45 minutes only. Okay, jokes apart. So इस पे आप email कर सकते हो, and I'll then talk with you, and we'll have we'll plan a demo session, है ना, and all. So yes, so okay, winding up, exiting, meeting you with the in the next session. Thank you so much. Bye bye. 1 2 3 exit.